हेलो एवरीवन, जय माता दी। आज हम बनाने जा रहे हैं पुरानी खांसी का इलाज। हम डालेंगे इसमें काली मिर्ची, लौंग लेंगे और फिर इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। फिर हम इसको पाउडर फॉर्म में कर देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे शहद, हल्दी, अदरक का रस। इन सबको मिला के आप ये ट्राई कीजिए। आपकी पुरानी से पुरानी कैसी भी खांसी होगी वो गायब हो जाएगी। और अगर आपको ये नुस्खा अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और प्लीज़ गाइस सपोर्ट